देखो दोस्तों, इस गेम में टेबल पर रखे सोने के डब्बे में ढेर सारे पैसे छुपाए हैं। जिसकी भी डब्बे में जितने पैसे मिलेंगे उसको वह मिल जाएंगे। तो सबसे पहले ये आंटी जी आती है और डब्बे को रगड़ती है, तो इसके अंदर से आंटी जी को ढेर सारे 20-20 के नोट मिल जाते हैं। और लास्ट में बारी आती है इस छोटे बच्ची की। क्या दोस्तों, इस बच्ची को सबसे ज्यादा पैसे मिलेंगे या इसका भी पोपट हो जाएगा? लेकिन उसे देखने से पहले आज जो भी इस वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब करेगा उसको 1 घंटे में खुशखबरी मिलेगी। यकीन नहीं है तो करके देख लो, और जाते जाते कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख दे दो। और अंत में इस बच्ची को ढेर सारे 100 की नोटें मिलती हैं।